ठंडा पानी पीना सुन्नत है, मगर आजकल जो ठंडा पानी फ्रिज का ठंडा, ये बिल्कुल सही है, फ्रिज का ठंडा सुन्नत नहीं है। जो नेचुरल ठंडा हो, कुएँ का जो ठंडा, चश्मों का जो ठंडा पानी होता है वो नहीं मिल रहा तो फ्रिज का ठंडा पी लो, चश्मे के लिए थोड़ी जाएगा वहाँ पे। मेरा मतलब है कि बिल्कुल जो उबले हुए गर्म पानी चाइनीज़ पी रहे हैं वो ना पियो, कम से कम गर्मी में वो ना पियो। हो सकता है सेहत के फ़ायदे हों, लेकिन सब कुछ सेहत नहीं होता, थोड़ा सा अल्लाह ने लज्जतें भी रखी है। मैं पराठे खाता हूँ लेकिन मैं कोशिश करता हूँ उसको पिघला दूँ मैं एक्सरसाइज करके, सही है ना। तो पराठे का अपना मज़ा है यार, कैसे छोड़ दे आदमी।